हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक न्यू ब्लॉग में। और सुबह के 7 बज चुका। फाइनली अभी हम लोग श्रीनगर पंप पे हैं। तो कल निकल रहे थे हम लोग, कल नहीं निकल पाए। कल ब्लॉग भी नहीं बना पाए, रील बना के डाल दिए केवल, ताकि कल को काम था हम लोग और बारिश वगैरह हो रहा था, इस कारण से नहीं बना पाए। तो चलिए आज हम लोग यहाँ से सफर हमारा स्टार्ट हो रहा है नेपाल का। तो चलिए सुबह सुबह डीजल वगैरह भरा लिए हैं, अब यहाँ से हम लोग निकलेंगे। तो चलिए ठीक है दोस्तों, वीडियो में बने रहिएगा। सफाई भी थोड़ा कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, तेल भरा के हम लोग वहाँ से निकल चुके हैं। देखिए, और ये हमारा गांव, देखिए तालाब वगैरह सब सामने ही है। तो दोस्तों हम लोग किरायापुर पार कर रहे हैं, किरायापुर। और देखिए दुर्घटना वाला देख रहे हैं, सब नींद में सब हो जाता कभी सब। तो दोस्तों हम लोग पहुंच चुके हैं बरही। और हम लोग बाईपास से नहीं जाएंगे, बाईपास में रास्ता बहुत ही खराब है और पानी गिरने के बाद मतलब और भी खराब है रास्ता हुआ है। तो जा रहे हम लोग सिटी होके, ठीक है। दिखाते हैं नज़ारा चौक का आप लोगों को। तो देखिए हम लोग पहुंच चुके हैं, बरही का चौक है मेन चौक। और इधर अभी उतना मतलब बाजार लगा हुआ नहीं, तो हम लोग सोचे इधर से चल जाते हैं, खाली रोड मिलेगा अभी। तो देखिए लिखा हुआ है ना, हजारीबाग, दिल्ली, पडरमा और कोलकाता। देखिए तो हम लोग को जाना है अभी सीधा, ठीक है, दिल्ली वाला रोड में। चलिए दोस्तों, फाइनली हम पहुंच चुके हैं चौपारण। तो यहाँ ग्रीस वगैरह मरा ले रहे हैं। और देखिए बगल में टाटा शोरूम है, तो हम लोग यहाँ ग्रीस वगैरह मरा लेते हैं काफे का जाल ठीक करके। तो चलिए भैया देखिए मार रहे हैं ग्रीस निकाल के। तो चलिए दोस्तों, ग्रीस वगैरह मरा के पहुंच गए हैं। अभी घाटी आधा घाटी हम लोग ढूंढ के टायर वगैरह ठंडा रहे हैं। तो घर से हम लोग लेके चले थे रोटी और भुंजिया और जिलेबी 2 मंगा लिए थे। तो चलिए नाश्ता वगैरह कर लेते हैं, कहा कि सुबह सुबह निकले थे तो मुंह वगैरह यहीं आके धोएं और नाश्ता जा रहा करने के लिए। तो चलिए ठीक है दोस्तों, वीडियो आप लोग बने रहिएगा। ये दोस्तों, यहाँ से हमको सावधान घाटी ढूंढना है। लिखा हुआ बोर्ड में भी सावधानी घाटी, दुर्घटना घटी। तो बहुत ही आराम से हम लोग ढूंढना है, क्योंकि दिन का टाइम है। और ये रिवेटर जो दे दिया ने बहुत ही खराब दे दिया। काहे ले, ये सब डब्बा गाड़ी जो कंटेनर गाड़ी रहता है ना, आता है एजेंट ब्रेक मार देता है। इंजन ब्रेक मारने से क्या होता है, छोटा गाड़ी वाला चाहे कोई भी गाड़ी का ब्रेक नहीं लगा, एक्सीडेंट होता है। इस कारण से ठोकर नहीं देना चाहिए। देख रहे कैसा रिवेटर दिया हुआ है, यही देखिए कितना खराब चीज दे दिया है, देख रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, दिन के 1:30 बज चुका है। फाइनली हम लोग पहुंच गए गुप्ता लाइन होटल, जो पड़ जाता है अपना 12 चट्टी एरिया में। जो अपना गुप्ता लाइन होटल चालू हो चुका, होली में प्रोग्रेस का बंद था, वही फाइनली हम लोग चालू हो गया है। तो ड्राइवर भाई हमारा जो वीडियो देखते होंगे, तो देखिए आप लोग होटल वगैरह चालू हो गया। अभी खाना का पूरा प्रोडक्ट दिखा रहे हैं आप लोगों को। तो चलिए ठीक है, वीडियो आप लोग बने रहिएगा। लग रहा है कि खाना हमारा आ गया, चावल और मीट जा रहा है खाने के लिए। तो देखिए मटन का हाल देखिए, एकदम बदम लग रहा है, एकदम चर्बीदार। तो चलिए ठीक है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, शाम के 5:30 बज चुका। फाइनली यहाँ से हम लोग निकल रहे हैं, कहा कि खाना वाना खा के हम लोग सो किए थे। तो यहाँ से हम लोग सफर स्टार्ट कर। धूप बहुत काफी था दोस्तों, कल बारिश हो रहा था, इतना धूप है ना कि हालत खराब है। तो चलिए यहाँ से निकल रहे हैं सफर के लिए, और वीडियो को यही एंड करते हैं। तो चलिए, थैंक यू।